رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف في كل خير احرص على ما ينفعك واستعين بالله ولا تعجز إن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا ولكن قل قدر الله وما شاء فعل فإن لو تفتح عمل الشيطان. نبي أكرم صلى الله عليه وسلم اس حدیث میں رہنمائی فرماتے ہیں اور انسان کو عقل و شعور اور سمجھ کے زندگی گزارنے کی تلقین فرماتے ہیں. فرمایا کہ طاقتور مومن زیادہ بہتر ہے اور اللہ کو زیادہ پسند ہے کمزور مومن کے مقابلے. یہاں بظاہر طاقت سے مراد یعنی صحت مند, کیونکہ مومن دونوں ہیں. تو ایک مومن ہے جو ضعیف, ایمان تو اس کے پاس بھی ہے, اور ایک مومن ہے جو صحت مند ہے, طاقتور ہے, تو وہ زیادہ پسند ہے اللہ تعالیٰ کو. یہ اعتدال کی بات ہے. ورنہ لوگ یا تو طاقت میں جو زیادہ ہونا چاہیں گے تو ایمان کو بالکل چھوڑ دیں گے, روحانیت کو چھوڑ دیں گے, اللہ کی بندگی اللہ سے تعلق اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں. اور جو لوگ عبادت اور ریاضات بندگی تعلق مع اللہ کو اختیار کرتے ہیں وہ اپنے جسم کا خیال بھی رکھتے ہیں. لیکن اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی کہ اپنے جسم کو بھی توانا رکھنا چاہیے, اپنے جسم کو تندرست رکھنا چاہیے, وہ اللہ کو زیادہ پسند ہے. اور بظاہر اس کی وجہ یہ ہے کہ طاقتور اللہ کی عبادت بھی اچھی طریقے سے کر پائے, اسلام کا کلمہ بلند کرنے میں طاقت کی ضرورت پڑے گی, اسلام کا دفاع کرنے میں, اللہ کے دشمنوں سے مقابلہ کرنے میں طاقت کی ضرورت پڑے گی. تو طاقتور مومن ہونا چاہیے, مومن طاقتور ہونا چاہیے جسمانی اعتبار سے, ایمان بھی ہو اور جسمانی طاقت بھی ہو. اب وہ کیسے ہو سکتی ہے؟ اگر تقدیری طور پر اگر مغلوب ہو گیا ہو بیچارہ تب تو کوئی اس کے اوپر وہ نہیں ہے ملامت, کیونکہ اللہ کی طرف سے بیمار ہو گیا, اللہ کی طرف سے کچھ ایسی بیماریوں نے گھیر لیا ہے کہ اب وہ کمزور ہو گئے ہیں. لیکن اگر وہ اپنی صحت کے تعلق سے خود غفلت برت رہا ہے تو پھر گویا کہ وہ ایک اعتبار سے پسندیدہ کام نہیں کر رہا ہے. صحت کا خیال کرنا چاہیے, صحت کا خیال کرنے کے لیے یہ بھی ہے کہ جو صحت کے اصول ہیں وہ اپنا ہے, کھانے پینے میں آج کل لوگ غذاؤں کو ایسا استعمال کرتے ہیں کہ وہ صحت مند رہ نہیں سکتے. غذائیں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں تو ان کو اس طریقے سے استعمال کیا جائے. اب آج کل سب جو ملاوٹ والی چیزیں ہیں وہ کھاتے ہیں,
आर्टिफिशियल चीज़ें, बनावटी चीज़ें, ये फास्ट फूड, इन सब ने तबाह कर दिया है इंसान को। बाजार की चीज़ें आती हैं जल्दी से तैयार हो जाती, फटाफट मैगी है और क्या क्या चीज़ें आती हैं वो सब उल्टी सुल्टी रेडीमेडी वो पसंद करते हैं लोग, और अपने बच्चों की भी आदत डाल देते हैं, पूरी सेहत तबाह कर देते हैं। तो फरमाया कभी वो सही अतरमी ज़्यादा बेहतर है, सेहत के उसूल भी समझना चाहिए, दिन में खाने का सिस्टम कैसा होना चाहिए। सुबह का खाना बहुत अच्छा बताया गया है, सुबह तो हम लोगों के यहाँ नाश्ता ही नहीं करते लोग, चाय पी लेते, चाय सिर्फ खाली पेट चाय पी के तो पूरा पेट का कपड़ा कर डालते हैं। तो हालांकि सुबह नाश्ता ये सबसे ज़्यादा जुज्व बदन बनता है, राजस्थान में नाश्ते का रवाज ही नहीं है, चाय पीते हैं सुबह फिर वो 10-11 बजे खाना खाते हैं सब, हम बहुत बढ़िया करते हैं। चाय खाली पेट चाय पीना तो कोई नुकसान नहीं, वो सुबह नाश्ता बहुत अच्छा होना चाहिए, फिर दोपहर का खाना कहते हैं सुबह का खाना शाहाना, दोपहर का खाना वजीराना, शाम का खाना फकीराना, सबसे बढ़िया बेस्ट नाश्ता होना चाहिए 7-8 बजे, फिर दोपहर में चाहे आप थोड़ा मुतवस्सित खा लो और शाम को तो बस बराए नाम और मामूली फल फ्रूट भी खा लिए तब भी काम चलो। तो ये सब जो चीज़ें अपने बच्चों को देना चाहिए या किसी को देना चाहिए, फास्ट फूड की चीज़ें जो तैयार की जाती हैं बहुत उसी को लोग पसंद करते हैं। नाश्ते में हम लोगों के यहाँ इफ्तारी में पकौड़े और समोसे भजिए सबसे पेट भर लेते हैं, इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें रखी रहती है, फल फ्रूट अंगूर और केले और खरबूजे तरबूज इनको नहीं खाते हैं, खजूरे वो खा लेते हैं, वो मैदा दिन भर भूखा रहता है और ऐसी मिर्ची वाली खिलाते हैं उसको वो भी पना मांग लेता हूँ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर से इफ्तार क्यों करते थे, मैदा कबूल करता है उसको, मैदा कबूल करता है, जुज़्व बदन बनता है खजूर आप खा, और खजूर से इफ्तार करने का मतलब हम लोगों ने क्या समझ रखा, सुन्नत समझ कर वो आधी खजूर खा ली, खजूर से इफ्तार कर लिया। खजूर से इफ्तार करने का मतलब हुज़ूर जो 5-10-15 खजूरें खा के वही इफ्तार होता था, कि वो तो सुन्नत समझ के खा ली और फिर वो तो समोसा कचौड़ी खाना है वो तो नहीं है। खजूर से इफ्तार करने का मतलब मुट्ठी भर खजूरें खानी है, ये मतलब है खजूर से इफ्तार करने का। और फिर अगर खजूरें ना मैसर होती तो पानी दूसरा सर पानी से इफ्तार करते। तो सेहत का निज़ाम बहुत गड़बड़ है, सब डॉक्टरों से मशवरा लेना चाहिए सेहत के क्या उसूल है। आजकल शुगर ब्लड प्रेशर और डिप्रेशन क्या क्या बीमारी है ये सब है, इस्लाम को उसूल का ख्याल नहीं करते हैं लोग, रात में इतनी देर से सोते हैं, सब बच्चों को देर से सुलाते हैं, सब सेहत की बात होती है। सुबह उठे वर्जिश करें सही सेहत अच्छी है, ऐसा तन आसानी हो गई हम लोगों के यहाँ, तन आसानी यही छुरी मुई की तरीके से, तन आसानी की ज़िंदगी इस्लाम पसंद नहीं करता है, जफा कशी जिहाद कैसे करेगा। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीरंदाजी को पसंद फरमाते, एक सहाबी बड़ी उम्र के थे बहुत बड़े, वो इधर से इधर गोल था यहाँ से तीर मारते उस गोल में वहाँ जाते तो वहाँ से करते चलते हैं, लोग कहने लगे आपकी तो उम्र बहुत बड़ी है, बूढ़े शादी थे बूढ़े हो गए आप ये करते हैं, तो कहते हैं कि एक हदीस सुनी है बस उस वजह से मैं ये करता हूँ, मैं नहीं सुनता कि जिसने तीर अंदाजी की मश्क की और फिर भूल गया उस तीर चलाना छोड़ दिया तो फिर कोई वही बतानी गई अभी जहन में नहीं है, वो वही क्या है वो अच्छा नहीं है उसके लिए। तो तीर अंदाजी आप
फरमाते थे कि इस्माइल की औलाद, इस्माइल के बच्चों, अरब लोग आपके ख़ानदान के कुरैश हैं, इस्माइल ही ना, इस्माइल की औलाद तीर अंदाजी करो, तुम्हारे अब्बा इस्माइल तीर अंदाज थे, तीर ऐसे चलाते थे। और फरमाया आपने ताकत तीर अंदाजी, ताकत तीर अंदाजी, उस ज़माने में वो थी ताकत तीर अंदाजी की ताकत, तो आपने उसको सराहा। इस ज़माने में क्या ताकत है, वो ये तो जिस्मानी ताकत की तो बात कर ही रहे हैं, अब इसकी मुनासिबत से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ज़माने की बिल्कुल आला तरीन शक्लों को, ताकत को इस्तेमाल कर, जिस्मानी ताकत के अलावा तीर अंदाजी की आपने बहुत तारीफ की, और आप घुड़सवार का आप मुकाबला करवाते थे, घुड़सवार का मुकाबला करवाते थे, दो तरह के घोड़े होते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी लोगों के मुकाबला हदीस में आया बताया, एक वो घोड़े जो वो है ट्रेंड, जिनको ट्रेंड किया गया है, ट्रेंड कैसे किया जाता था, उनको भूखा रख करके गर्मी दे करके उनका पसीना निकालते, ट्रेंड होते हो छले बदल के, तो वो घोड़े होते थे, और एक जो बटन ट्रेंड आम घोड़े, तो वहाँ से वहाँ तक उनके दौड़ का मुकाबला, फिर वो नाम आया है मस्जिद नीसुदय खफिया ये सब नाम, वहाँ से वहाँ तक घोड़े, अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं मेरा नाम फर्स्ट आया था, अब्दुल्ला बिन उमर ने दौड़ा था फर्स्ट, तो ये सब मुकाबले ताकत के मुकाबले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीरंदाजी। एक मरतबा लोग तीरंदाजी कर रहे थे, दो पार्टी थी तीरंदाजी कर रहे थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि करो करो मैं फलाह के साथ हूँ, वो लोग कहने लगे हम तो नहीं खेलेंगे भैया, आप उनके साथ हो गए, ऐसे कहते हैं ना क्या, आप तो वक्त क्या हो गए, वो कहने लगे हम तो नहीं खेलेंगे, तो कह रहे अच्छा चलो करो मैं दोनों की तरफ हूँ, देखे तो ये सब छोड़ दिया। इस ज़माने में ये जिस्मानी ताकत तो बिल्कुल ख़त्म हो गई मुसलमानों की, उनके वो करतूतों की वजह से, वो नौजवान इसका नशीब हो गया, वो जुल्फों का वो कटिंग कैसी कैसी करवाता है, पता है क्या कटोरा कटिंग है, यहाँ कुछ नहीं छीन लेता है, ये इतने बड़े बड़े पता नहीं क्या फैशन चल रहा है जी, उसमें क्या पट्टी पेंट पहनते हैं लोग, इसमें मज़ा आता है, इस चीज़ ने सब तबाह कर दिया, फैशन में मोबाइल में सारी तबाह को चीज़ें देखते हैं, जवानी पूरी पता नहीं कहाँ जाया करते हैं, जवानी किसी की महफूज नहीं, ताकत भी उसमें चली जाती है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमाते थे कि जफा कशी किया करो, छलांग लगा करके चढ़ा करो उस पर, इस पर घोड़ों पर यूज़ वाला खैर नज़्मा छलांग लगा ऐसे, और शमशीन और मोटा झोटा रहना सीखो, ऐसी तो दौड़ा तो नींद ही नहीं आई, ये मोटा झोटा रहना सीखो, ताकत का इस्तेमाल हो, कुछ मुसीबत झेलना ये सब जिसमें को आदी बनाना चाहिए ताकि इस्लाम का काम कर सके। अभी भी अगर आप ये वाला जिहाद ने दावत वाला जिहाद कि ये भी एक तरीका, उसमें भी इसकी ज़रूरत पड़ेगी, और वो जिहाद का नंबर आएगा तो उसमें उसकी भी ज़रूरत पड़ेगी इसकी ताकत। टेक्नोलॉजी ख्वाब तो देखने चाहिए कम से कम, टेक्नोलॉजी की ताकत है, हमारे कोई जानते ही नहीं टेक्नोलॉजी क्या है, साइंस क्या है, हमारे तलबा उलझे रहते हैं पता नहीं, और नोट और पढ़ने में किसी तरीके से पास हो गए, बहुत अच्छी जहनीत हो, टेक्नोलॉजी में कोई नई ईजाद कर दूँ, मैं एक नई चीज़ तैयार कर दूँ, ऐसी तो अकल हमारे माओ में ऐसी अकलें पैदा करना छोड़ गई, उम्मत मुस्लिमा की माओ में बांझ हो गई, और उनके बाप ऐसी तरबियत देने से वो आजीज़ हो गए हैं, तो वो आला जहानतें पैदा करें, जो आला ख्वाब देखें वो नहीं बचा उम्मत मुस्लिमा, हमारी राजस्थान के लोग तो सब ऐसे बांझ हैं, माँ बाप सब बांझ हैं, नहीं अकल जो है मूजिद अकल, जीनियस अकल, इसी मैदान में
नई खोज करने वाली अकल दे, ऐसे बच्चे पैदा करें और उनके अंदर ताकत नहीं बची। तो ये ज़रूरी है कि अपने बच्चों को ऐसा बनाया जाए, ऐसी तरबियत दी जाए, ऐसी सेहत का ख्याल रखा जाए उनका कि वो इस्लाम पर कुछ काम करें। हमें अलमुकिन कवी वसाई तो अहब को ताकतवर मोमिन अल्लाह को ज़्यादा पसंद है कमज़ोर मोमिन के मुकाबले। कि तुम हरीस रहो अपने नफ़े के, जो तुम्हें नफ़ा पहुँचाए ऐसी फिक्र करो, उसके हरीस रहो और अल्लाह ताला से मदद मांग लो अपने नफ़े में और बेवकूफ़ी ना करो। यानी मुसलमान क्या तकदीर के भरोसे पर छोड़ देता है सारे काम, कोई भी काम, तजारत हो, पढ़ाई लिखाई हो, तो चूँकि मेहनत का भी नहीं, जो होगा होगा, फिर बाद में जब नतीजा सामने आता है तो फिर वो कहता है अगर मैं ऐसा कर लेता तो ऐसा हो जाता। तो फरमाया कि नहीं, जब अल्लाह की तरफ से कोई बात सामने आ जाए, अब ये ना तो ऐसा कर लेता तो ऐसा हो जाता, क्योंकि शैतान का दरवाज़ा खोलता है। ये लो पहले से करना चाहिए तदबीरें, हरीस हरीस आखिरी दर्जे की हिरस रहे नफ़े की, मेरा फर्स्ट नंबर आना चाहिए, मेरी तिजारत सबसे कारगर होना चाहिए, हलाल तिजारत मेरी ज़िंदगी सबसे ज़्यादा मिसाली और नमूने की होना चाहिए, और अक्ल का ऐसा इस्तेमाल करें कि मुसीबतों का कैसे सॉल्व करना है और कैसे प्रोग्रेस करना है, जो चीज़ तुम्हें नफ़ा पहुँचाए उसके हरीस रहो, नफ़ा पहुँचाए दुनिया भी एक पास है और उखरा भी एक पास, उसके हरीस रहो और बेवकूफ़ी ना करो, जो होगा देखा जाएगा, हो जाएगा, सोते रहो आराम से। नफ़े के हरीस रहो, पूरी आखिरी तदबीर कर लो किसी भी काम में सक्सेस होने की, आखिरी हर बार इस्तेमाल कर लो जायज़ जायज़ किया है, और अक्ल का इस्तेमाल करो, बेवकूफ़ी ना करो। हम लोगों के यहाँ बेवकूफ़ी करते हैं, सारे काम बेवकूफ़ी के साथ होते, बाद में कहते हैं ये गलत कर लिया, यहाँ ये आया है, पहले तो फिक्र करो और अल्लाह से मदद भी मांगो साथ में, ये दोनों बातें चलना चाहिए। दो बातें साथ होंगी तब तरक्की होती है। आखिरी दर्जे की सलाहियतों का इस्तेमाल, वक्त का सही इस्तेमाल, अक्ल का सही इस्तेमाल और अल्लाह से मदद मांगो, अल्लाह से ताल्लुक मांगो। अब आप कोई इम्तिहान दे रहे हैं तो सोते जा रहे हैं, तकदीर के भरोसे पर दुआ वगैरह दुआ कर लेते हैं, सलातुल हाजत पढ़ लेते हैं, तो अल्लाह से कनेक्शन होगा तो सब अल्लाह ताला कर देगा, फर्स्ट नंबर पास हो जाए, सोते रहो आराम से, पर्ची बना लो, पूरा सही इस्तेमाल करो अकल का, वसाइल का, हरीस अलामा इनफाओ का, जो तुम्हें नफ़ा पहुँचाए उसके आखिरी दर्जे के हरीस रहो, आजीज़ी ना दिखाओ, बेवकूफ़ी पसमानदगी नहीं कर पाएंगे हम, तो अल्लाह से मांग लो। ये करके वसाइल का सही इस्तेमाल करके, अकल का पूरा इस्तेमाल करके अल्लाह से मदद मांगो, दोनों में एक कमी रह जाती है ना, फिर आदमी कम रहता है। आखिरत में हो सकता है आपके इखलास की वजह से आपको नजात मिल जाए, लेकिन दुनिया में एक बार से आपको सजा मिलेगी वसाइल की कमी की, वसाइल में आपने कमी की, दुआ मुनाजात इम्तिहान में बहुत आगे हैं, हो सकता है ना आखिरत में तो दर्जे बुलंद फरमाए, लेकिन दुनिया में तो सजा पाएंगे आप वसाइल इस्तेमाल ना करें। तो फरमाया हरीस अलामा इनफाओ का, अपने नफ़े के ख्वाहिशमंद रहो, जो चीज़ काम करना है पूरा मुनहमिक होकर के करें और वसाइल का इस्तेमाल करें, अकल का इस्तेमाल करें, वस्तईनिल्लाह अल्लाह से मदद भी मांगो साथ में, ये भी बता दूँ बैलेंस है बहुत इस्लाम के अंदर, अल्लाह से मदद मांगे फिर साथ में, दो रकात नमाज सलातुल हाजत भी पढ़ता है, फिर पता है, फिर अगर कोई फिर भी अगर ना हो ये बताया, अब पता चला एक चीज़ में मेहनत भी की है ना, फिर नाकाम हो गए, कोई मसला नहीं, अल्लाह ताला ने एक ही दरवाज़ा खोले रखा, 100 दरवाजे खोले हुए हैं, फिर अगर फिर भी कोई बात पहुंच जाए, फिर ये ना कहो कि ये कर लेता तो ये हो जाता, ये कर लेता ये हो जाता, इसे शैतान का दरवाज़ा खोलता है, दूसरा मैदान, दूसरे में कामयाबी होगी इंशाअल्लाह, हिम्मत नहीं हारना चाहिए बंदे। ये हदीस और बिल्कुल अकल को अपील करने वाली हदीस है और अकल के दलीचे खोलने वाली हदीस है।
जो हरी मार रहते हैं हदीस में आता मोमिन एक दिल से दो मरतबा नहीं डसा जाता। हम लोगों के यहाँ एक गलती को 18 मरतबा करते हैं, कोई गलती फिर वो गलती वो गलती तो समझ में नहीं आया क्या गलती। हदीस में हुजूर फरमा रहे हैं एक दिल से डस गया तो फिर क्यों जा रहा आप दूसरी मरतबा वो गलती, यहाँ तो 1000 मरतबा वो गलती करते हैं फिर भी सबक हासिल नहीं करते। ये सब नहीं होना चाहिए। दीन में बहुत दुनियावी एतबार से भी बहुत अच्छे उसलूब अच्छे स्टाइल में ज़िंदगी गुजारने का हमारा दीन रहनुमाई करता है। अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। नहीं अभी शाम तक जाएंगे तो शाम जाने जी जी शाम गाड़ी वाड़ी है इंतज़ाम माशा इंशाल्लाह। Thank you.